अरे निकाल निकाल नरसिंहनाथ पाखे गेट पाखे सब पार्किंग एरिया है आगे भीतर अच्छे आम बाइक पार्किंग गाड़ी पार्किंग कर सारा पर आम जो मंदिर आर कि जेनटा कि आम बाबू ननी बाल पका भात खुआनी हवा तो आम यहाँ पहुँची आसलु तो पहला टिकेट काटिक आम जीमा बाल पका आम बाबू अरे निकाल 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 गाड़ी चला हमारे बिंधा तक देखी पास आज आम कपिल धारा की पंचु पंडप बोले लगभग 200-300 मीटर चढ़ी आलू पूरा चौघन पहुँची आसलु हम पंचु पंडप राजिन गाधमा फिर जिमा हाँ ठीक है ठीक है ठीक है नरसिंहनाथ लगभग थोड़े 150 लोग बस पार जगार भोग जब भोग मिल कहवा गोटे गोटे 70 टଙ୍କା लेखा पड़ुचे आम भोग मिलटा तो यहाँ आम भोग खाई बस भोग जेनटा लायर गेट नरसिंहनाथ गेट तो चलो यहाँ आम बुलमा आम पहला सब आड़ बुलमा तापर मंदिर तो ए टाइम जो कहमा 1 पाखापाखि 3 बजे मंदिर खुला हवा गेट रू आड़के आसिक तल साइड आड़े उतरी कर देखी पार हमारे से आड़े मस्ती चली डेगा छुआ मन को लगे।